Hi guys, wish you a very very good morning. This is Meenakshi Joshi and you are watching me on the channel of Atiyoye. So here it is 26th of September 2020 and we are going to take today's The Hindu news analysis. Okay, so the first news is based on court debate. What it is? New labor codes जो है वो launch किए गए हैं. Here the new labor codes has been launched and it requires greater deliberation. What it is, basically far-reaching effects are too much and some laws are far too important and have far too much impact on the people to be passed in haste or without sufficient deliberation. The three codes aims at consolidating diverse labor laws and ushering in reforms fall in the category. The codes were passed in both houses after a limited debate and in the absence of the opposition. Okay, so what it is, let me tell you in detail. So labor code is a codification of labor laws. Basically अब आप ये कहेंगे कि according to this, what is labor code? Labor code launch किए गए हैं, labor code है क्या and labor laws क्या है, उससे related data क्या है, labor code क्या है, labor laws तो समझ में आता है laborers के लिए, उनकी जो है उनकी needs के लिए, उनको ध्यान में रखते हैं, उनकी safety को ध्यान में रखते हैं, जो laws pass किए जाते हैं वो labor laws होते हैं. Okay, but what is labor code? What it is, okay, अभी recently launch किए गए हैं labor codes. Labor code is a codification of labor laws. जो labor laws हैं उनका legislative form के अंदर codify करना या उनका codification करना, यही labor code है. One of the first labor code जो है वो सबसे पहले introduce किया गया था 1918 में. कहाँ पर? Russian Soviet Federation Socialist Republic में. Okay, as a legal framework underlying the requirement to ensure the right to work declared in the first Soviet constitution. Okay, so now there will be only be two forums. अब क्या होगा, दो forum बन जाएंगे. देखिए बहुत सारे forums थे, उनकी वजह से काफ़ी conflicts होता था labor laws के अंदर. तो अब क्या होगा, सिर्फ दो forum होंगे, एक होगा conciliation officer का और एक होगा tribunal form. Okay, अब now women can work any number of hours with consent and necessary precautions as opposed to earlier laws that barred women from certain activities. कुछ activities, night time work जो करते हैं, वो night time work जो होता है hours basis पर, उनके लिए work लिए women allowed नहीं थी और labour laws की basis पर उनको allow नहीं किया जा रहा था, उन्हें ये अधिकार नहीं दिए जा रहे थे. But अब जो है इसके अंदर ये डेटा कंसिडर किया गया है और ये जो है हम कह सकते हैं क्वालिफिकेशन किया गया है कि अल्टीमेटली महिलाएं भी इस चीज़ के लिए क्या होगी, रेडी होगी. आई मीन विथ द कंसेंट एंड नेसेसरी प्रिकॉशंस नाउ वेमेन कैन वर्क फॉर एनी नंबर ऑफ आवर्स. ओके, नाउ द डेफिनेशन ऑफ अ कंपनी दैट हैज़ टू सीक अ गवर्नमेंट्स परमिशन बिफोर शटिंग डाउन was increased to one which has more than 300 employees. पहले क्या होता था कि जब भी आपको कोई कंपनी शटडाउन करनी है तो 100 employees की भी अगर कंपनी है तो भी आपको जो है उसके लिए लाइसेंस की नीड होती थी, गवर्नमेंट शटडाउन लाइसेंस की. बट अब अगर आप 300 से ज़्यादा जो है आपकी कंपनी के अंदर एम्प्लॉयज़ हैं और इतनी लार्ज स्केल पे कंपनी है तो उस लेवल पे आपको जो है डिटेल की ज़रूरत है, उसके लिए आपको परमिशन की ज़रूरत है. लेकिन उससे कम लेवल पे अगर एम्प्लॉयज़ वर्क कर रहे हैं, 300 से कम एम्प्लॉयज़ वर्क कर रहे हैं, तो उसके लिए आपको किसी तरह के कोई लाइसेंस या परमिशन की नीड नहीं है. ठीक है, नाउ अंडर द न्यू कोड कंपनीज एम्प्लॉइंग up to 300 workers will not be required to frame standing orders for its workforce anymore. Okay, वही चीज़ अभी जो हमने डिस्कस की, 300 workers हैं तो आपको तब तक आपको जो है किसी भी तरह के orders की requirement नहीं है, आपको workforce के basis पर आप उसको order need नहीं कर सकते, you are free to take your decisions. Now these codes were not railroaded like the agricultural bills. इनको बहुत ज़्यादा agriculture bills की तरह जो है घसीटा नहीं गया, इनका अपोजिशन नहीं हुआ, इनको बहुत ज़्यादा अपोज नहीं किया गया, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में नहीं लाया गया. क्यों? क्योंकि वहाँ पे किसी तरह का कोई अपोजिशन अवेलेबल नहीं था और नए कोड्स इजीली बिना किसी कॉन्ट्राडिक्शन के चार जो है कोड्स के तौर पे उनको कंबाइंड कोड्स जो है फोर कंबाइंड कॉन्ट्राडिक्टरी लॉज को फोर कोड्स में क्या कर दिया गया, सिंप्लीफाई कर दिया गया है.
इट हेल्प्स वर्कर्स फ्रॉम द अनऑर्गेनाइज सेक्टर, जितने भी अनऑर्गेनाइज सेक्टर्स हैं, मोस्ट इम्पॉर्टेंट सेक्टर्स हैं, स्पेशली एम्प्लॉयमेंट जनरेशन जो है, जहाँ पे एम्प्लॉयज़ जो हैं वो थोड़ी बहुत जिनको फ्रीडम की नीड होती है जो कि पहले नहीं थी, तो इस सारे लॉ से अब फ्रीडम मिलेगी एम्प्लॉयर्स को, वेमेन ज़्यादा देर तक वर्क कर पाएगी। 300 वर्कर्स के, अगर 300 से कम वर्कर्स हैं तो आपको शट डाउन के लिए किसी तरह के कोई लाइसेंस की नीड नहीं है। ये सारे मेन फ्रेमवर्क हैं इसके, ठीक है। तो चीज़ें समझ में आ गई आपको, व्हाट इट इज़ कोड डिबेट है, फार रीचिंग इन इफेक्ट द न्यू लेबर कोड्स रिक्वायर ग्रेटर डेलिब्रेशन। अब अकॉर्डिंग टू दिस आर्टिकल द न्यू लेबर कोड्स जो अभी लॉन्च किए गए हैं उनको ग्रेटर डेलिब्रेशन की रिक्वायरमेंट है, एंड इसको ओके, देयरफॉर देयर इज़ अ कंसिडरेबल मैरिट इन द आर्ग्यूमेंट दैट द फ्रेश ड्राफ्ट्स इंट्रोड्यूस्ड few dates before their past passage, okay, now ought to have been sent back to the panel for an assessment. It is significant that the most contentious meant okay just a minute yeah most contentious feature, the increase in the threshold of the establishment to seek government permission before closure, layoff or retrenchment, jaisa ki we have discussed kiya, 300 से कम वर्कर है, 100 टू 300 के बीच में है, तो आपको किसी तरीके की उसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये 2019 के ड्राफ्ट के अंदर नहीं था लेकिन अभी इंट्रोड्यूस किया गया है, ठीक है। तो इसे भी किसी ने डिसएग्री नहीं किया। बेसिकली अगर हम बात करें तो बिकॉज ऑफ द एब्सेंस ऑफ अपोजिशन दीज कोड्स हैज़ बिन लॉन्च्ड, ओके, और इसके फार रीचिंग इफेक्ट्स को देखते हुए इनको थोड़ा ग्रेटर डेलिब्रेट करने की ज़रूरत है। अदर देन दिस काफ़ी अच्छे जो है कोड्स लॉन्च किए गए हैं, एंड इट इज़ क्वाइट गुड टू गो फॉर ऑल दीज थिंग्स, ओके। द नेक्स्ट आर्टिकल इज cesspool, what it is, the center must keep the faith of parliament, states and people and stop misusing cess center. आपको बता दूँ कि अभी recently GST के अंदर बहुत बड़ा जो है एक जो सेस है, जो हम कह सकते हैं टैक्सेस हैं, उसके अंदर GST के से रिलेटेड एक बहुत बड़ा मुद्दा सामने आया है जो कि CAG द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया है, और फिनेंस मिनिस्ट्री का जो है यहाँ पे काफ़ी गलती नज़र आ रही है। फिनेंस मिनिस्ट्री इस बार फॉल्ट में है, not any individual person, finance ministry is in fault this time. The latest audit हुआ है union government के account का, जिसके अंदर parliament में इस बार reveal किया गया है finance ministry की गलती को। 40% of all cess collection जो है 2018-19 का in the consolidated fund of India has been used at some other way, okay. Now as many as 35 different cess levies and charges yielded ₹2.75 lakh crore in this year, but around 1.64 lakh crore was remitted to the specific reserve funds for which these cess were levied. This has not only helped understand India's revenue and fiscal deficit number, but also mean that the purposes for which people parliament approved such cess, be it health, education and infrastructure development, were not met. Health, infrastructure or education से related जो एक particular data है, एक particular जो amount है, एक particular जो system है, उसका जो पैसा use में आता है इन sectors के अंदर, वो clear नहीं हुआ है। वो parliament ने approve किया हुआ है कि इतना जो amount है वो health, education और infrastructure पे खर्च होगा, लेकिन वो इस बार नहीं हुआ है। The CAG जो है कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया, उन्होंने इस चीज़ को रिप्रेजेंट किया है पार्लियामेंट के सामने, नॉट फॉर द फर्स्ट टाइम, अर्ज द फिनेंस मिनिस्ट्री टू टेक इमीडिएट करेक्टिव एक्शन। हालांकि जो है ये ऐसा जैसा पहली बार नहीं हुआ है, तो CAG इज़ लाइक दे वॉन्ट द फिनेंस मिनिस्ट्री टू टेक द इमीडिएट करेक्टिव एक्शन, एंड over 10 years not a paisa of the 1.25 lakh crore of cess collected on crude oil was transferred to any oil industry. Crude oil ke liye jo 1.25 lakh crore jo hai cess collect kiya jata hai, uska pichle 10 saalon mein use kahin par bhi kisi bhi level pe crude oil pe kharch nahi kiya gaya hai, theek hai, okay. The CAG okay, now over 10 years not a paisa has been
funded, or I can say it has been spended on the oil industry development. Part of the hefty, okay, part of the hefty cess collected as additional excise duties on petrol and diesel, ostensibly to finance roads and infrastructure, was similarly retained in the CFI. The GST GST compensation cess over which the center and several states have now locked horns now, was not separate either, with 47,272 crores not remitted to its rightful account over the first 2 years of GST. Worse, compensation cess transfers to states were accounted as grants in aid of or to states, distorting the center state's fiscal math. Okay, basically what is the matter, immediate matter ये है कि जो health, education और जो infrastructure पर based जो amount होता है जो कि GST के through collect किया जाता है, और GST का इतना portion जो है इन चीज़ों के लिए जाना चाहिए, ऐसा एक decision लिया जाता है इस बार. Even काफ़ी लंबे समय से सरकार recently जो auditing हुई है कैग द्वारा, उसमें पता लगाया गया है कि सरकार द्वारा जो है, फिनेंस मिनिस्ट्री द्वारा, इसके अंदर पैसा, एक भी पैसा खर्च नहीं किया गया है. जो पैसा जहां खर्च करना चाहिए उस डिपार्टमेंट के पास नहीं पहुंच रहा है. इवन उसके डेवलपमेंट के लिए एक भी पैसा खर्च नहीं हो रहा है, वो पैसा कोई और पर्पसेस के लिए खर्च हो जाता है, लेकिन वो पैसा उस पर्टिकुलर सेक्शन पे वर्क करने के लिए नहीं खर्च हो रहा है. सो इट इज़ ऑल अबाउट इट कि पूरा जो है फेथ है उनका, सेंटर को जो है अपना फेथ बना के रखना होगा पार्लियामेंट में, स्टेट्स में और लोगों के अंदर. तो वो सेस को मिसयूज़ करना बंद करें और उसे उस जगह यूज़ ले जहाँ पे उसे यूज़ लेना है. ओके, सो इस पूरे आर्टिकल में यही चीज़ को मेंशन किया गया है कि कैसे अब तक क्या क्या चीज़ें ऐसी सामने आई हैं जिसके अंदर जो है टैक्सेस को जहाँ पे यूज़ लेना चाहिए वहाँ नहीं लेकर के अदर वर्क्स में यूज़ लिया गया है. इवन इसके अलावा भी ऐसे कई सारी चीज़ें हैं जिनको जैसे जहाँ वर्क होना चाहिए वहाँ नहीं हुआ है. और फिनेंस मिनिस्ट्री एक बहुत इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री होती है, सारा डेवलपमेंट बेस्ड होता है फिनेंस पर और फंडिंग पर, जीएसटी पर. जीएसटी ही एकमात्र सबसे बड़ा जो है इनकम ऑफ सोर्स है गवर्नमेंट का, और उसी इसके लिए ही उसका एक पर्टिकुलर अमाउंट जो है पर्टिकुलर सेक्शंस को दिया जा चुका है. बट अगर वो पैसा वहाँ खर्च नहीं होता है, किसी और डिपार्टमेंट में होता है, तो कहीं ना कहीं ये एक लूप होल के तौर पर निकल के सामने आता है उस फिनेंस मिनिस्ट्री का जो उस पर वर्क कर रही है. सो सेंटर को ये ध्यान में रखना होगा, गवर्नमेंट को ये ध्यान में रखना होगा, डिपार्टमेंट्स को ध्यान में रखना होगा कि वो जिस तरीके के एक्सपेंडिचर्स हो रहे हैं और जिस तरह की चीज़ें सामने आ रही है वो. अच्छा, ये सारी चीज़ें कब सामने आई है, जब इसकी ऑडिटिंग हुई है. अकॉर्डिंग टू द कैग रिपोर्ट, इट इज़ नॉट द अप्रोप्रिएट वे टू गो फॉर द फिनेंशियल एक्सपेंडिचर्स, एंड दिस इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ फिनेंस मिनिस्ट्री. फिनेंस मिनिस्ट्री हैव टू अंडरस्टैंड द सिचुएशन एंड दे हैव टू टेक द डिसीजन अकॉर्डिंगली. ओके, सो फाइनली, एब्सोल्यूट ट्रांसपेरेंसी इज नीडेड in the management of cess receipts so that parliament and the people do not need to wait for audit findings to learn of this subterfuge. Okay, subterfuge basically what it is. Ab ultimately transparency ki need hai har jagah, kahin par bhi paisa kharch nahi kiya ja sakta, aur audit ki findings ke basis par jo hai parliament work karegi, डेफिनेटली करेगी. और सरकार को अपना जो एक विश्वास है पार्लियामेंट में उसे बना के रखना होगा, फिनेंस मिनिस्ट्री को उस पर अपना विश्वास को कायम रखना होगा. ओके, सो इट इज़ ऑल अबाउट इट. द नेक्स्ट इज़ पार्लियामेंट्री स्क्रूटनी. ओके, स्क्रूटनी इन द बैक बर्नर. डेटा शोज दैट द गवर्नमेंट इज़ लूजिंग साइट ऑफ पार्लियामेंट्स प्राइमरी रोल, डिस्कशन एंड रिकंसिडरेशन. द पार्लियामेंट्स प्राइमरी रोल इज़ अबाउट डिस्कशन एंड रिकंसिडरेशन, बट finally we are getting this data are getting so that the data shows us that the government is losing the sight of parliament's primary role of discussion and reconsideration. There must be triumphant laughter in the resting places of those who argued in the 1940s that India is not suited for parliamentary democracy. Their reasons were right from the political culture to the verbal proverbial
social diversity of India or even the Gandhian idea of Swaraj that were construed as not easily amenable to forge representative institutions, characteristics of parliamentary democracy, providing the lead. At the same time, there were others who forcefully defended the appropriateness of parliamentary and democracy of people on grounds of representativeness and accountability. They argued that the wielders of powers have to continuously demonstrate their responsiveness of public and interest on day-to-day basis in this dispensation. So basically what is happening here, the parliament recent जो data सामने आता है, recent जो discussions सामने आते हैं उसमें parliament के अंदर कई सारे ऐसे मुद्दे हैं, जैसे कि अभी recently जो codes, labour codes जो launch किए गए हैं उसमें opposition available ही नहीं था. parliament का एक सबसे बड़ा मुद्दा ही होता है कि वहाँ पे discussions हो, वहाँ पे चीज़ों को discuss किया जाए, reconsider किया जाए. यही सारी एक जो है एक कह सकते हैं identity है parliament के role की, primary role की, है ना. और उसके अंदर जब है गवर्नमेंट उस डेटा को लूज़ कर जाती है, मतलब जब ये देखा जाता है कि सरकार इन सारे कार्यों को नहीं कर रही है, पार्लियामेंट में सरकार का प्रभुत्व इतना है, संप्रभुत्व, कि वो अन्य जो रिकंसिडरेशन और हम कह सकते हैं डिबेट्स और जो डिस्कशन के टॉपिक्स हैं उनको डिस्कस नहीं करके और एक फाइनल डिसीजंस कंक्लूशंस तक अल्टीमेटली पहुंच जाते हैं, वो भी उन चीज़ों पर जिस पर अपोजिशंस या अदर लीडर्स जो है अपोज कर रहे हैं या उसका एक अल्टीमेट सोल्यूशन निकालने की ज़रूरत है. तो कहीं ना कहीं ये एक डेमोक्रेसी को शो नहीं करता है. ओके, सो इट इज़ ऑल अबाउट दिस पर्टिकुलर आर्टिकल. अगर आप इस आर्टिकल को पढ़ेंगे तो आपको सारी चीज़ समझ में आएगी कि क्या क्या फॉल्टीनेस नज़र आ रही है और क्या जो मार्जिनलाइजेशन की, क्या एक ग्रेजुअल मार्जिनलाइजेशन क्या होता है, किस लेवल पे मार्जिनलाइज किया जाता है चीज़ों को. और इन सब चीज़ों के अलावा जो एक कल्चर है उसे साइड में रख के जिस तरीके से आगे बढ़ा जा रहा है, ये कितना फॉल्टी है, किस लेवल पर जो है पार्लियामेंट के अंदर डेमोक्रेसी का हनन है, ये सारी चीज़ें यार डिस्कस हो रही है. देखिए, बहुत पहले जिस समय कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था, जिस समय पार्लियामेंट फॉर्म हो रही थी, उस समय ये एक स्टेटमेंट आया था कई लोगों द्वारा कि पार्लियामेंट जो है डेमोक्रेसी बेसिस पे बनाना, डेमोक्रेसी क्रिएट करना कहीं ना कहीं एक पागलपन की बात है, क्योंकि इट इज़ नॉट अ गुड थिंग. सो अल्टीमेटली हमने उसको, उस चीज़ को डिबेट और कह सकते हैं डिस्कशन और रिकंसिडरेशन के बेसिस पर डिस्कस किया गया और अल्टीमेटली उसे लॉन्च किया गया. मतलब हमारी जो पार्लियामेंट है वो बेसिकली ऐसी पार्लियामेंट है जो वर्क करती है डिस्कशन और रिकंसिडरेशन पे, एंड वी आर वर्किंग ऑन इट, बट स्टिल वी नीड टू वर्क फॉर ऑल दोज थिंग्स दैट आर नॉट इन प्रोसेस एज दीज डेज. ओके, अब इन सालों की अगर बात करें, इन पर्टिकुलर डेज की बात करें, तो फार्म बिल पर काफ़ी डिस्कशन चल रहा है, लेबर कोड से रिलेटेड जो मैटर है उस पर भी विदाउट अपोजिशन इसे पास किया गया है, बिना किसी डिस्कशन के, बिना किसी वाद विवाद के और बिना किसी जो है उसके रिकंसिडरेशन के. सो अल्टीमेटली एवरीथिंग इज़ गोइंग लाइक नो डिबेट्स, नो डिस्कशंस, नो रिकंसिडरेशंस. तो पार्लियामेंट का प्राइमरी रोल यही है. अगर प्राइमरी रोल्स की बात की जाए, रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की बात की जाए पार्लियामेंट की, तो इट इज़ द प्राइमरी रोल ऑफ पार्लियामेंट, एंड दिस इज़ नॉट हैपनिंग इन पर्टिकुलर sessions or particular days. So where is the fault? Is government in the fault or the situation is in the fault? So basically it is all about it. We have to consider about it, we have to think about it, and we have to go through all the situations so that we can get the ultimate ideas to go for further activities. Okay, and so that we can't lose our own dignity or our primary roles and responsibilities of parliament, or whether it is of center or government at all. Okay, so it is all about it. The next let's take the next article. Okay, the next article is about the Doha Kabul journey as a road to nowhere. There is an element of naivete among those who feel the Taliban will find middle ground with the Afghan government ke sath Taliban ka koi middle ground samne aayega, ye un logon ke liye ek aisa element hai jo unhe hila de sakta hai, ya unke liye ek new element hai, hum keh sakte hain
Finally, after numerous false starts, the representatives of Afghan government and the Taliban could meet in Doha. Ultimately, काफ़ी जो हम कह सकते हैं वार्तालाप काफ़ी गलतियां गलत शुरुआत के बाद में अल्टीमेटली जो रिप्रेजेंटेटिव है अफगान सरकार के और तालिबान के वो दोहा में मिलेंगे. ओके मिले हैं रिसेंटली एंड इट वाज अ रफ रोड फ्रॉम काबुल टू दोहा. काबुल से दोहा एक बहुत ही रफ रोड थी जो थ्री एक्टर्स इन्वॉल्व ऑल थ्री एक्टर्स इन्वॉल्व द अफगान गवर्नमेंट द तालिबान एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंटली द यूनाइटेड स्टेट्स. नाउ दैट दे हैव मेट इन दोहा वो दोहा में मिले. द रोड बैक टू काबुल will be more challenging given the inherent difference of the Afghan on the Afghan end game among these three actors. So basically in इस पूरी पिक्चर के एक्टर्स कौन थे अफगान तालिबान एंड US. ये तीन जो थे वो महत्वपूर्ण रोल में थे मेन इम्पॉर्टेंट रोल में थे. उनका क्या जो है रेड फ्लैग्स के बारे में क्या बताया गया है और अमेरिका एग्जिट अमेरिका द सेकेंड हाउ इन्वॉल्व विल द US बी वंस इंट्रा अफगान. देखिए बेसिकली टॉक चल रहा है अफगान तालिबान का और इसके बीच US का इंटरप्शन चल रहा है. अब US इंटरप्शन किस बेसिस पे है कि US को इंटरप्ट करने का शौक भी है और अल्टीमेटली अगर मैं बात करूँ तो अफगान तालिबान या अदर कंट्रीज जिनके बीच में टॉक चल रही है अगर वो किसी कंट्री को इन्वॉल्व करते हैं तो उनका इन्वॉल्वेंस होता है. तो अल्टीमेटली क्या दो देशों के बीच जो संबंध है उनको सुधारने के लिए किसी अन्य तीसरे देश की ज़रूरत है या अपने स्तर पे दोनों देशों के बीच के संबंधों को सुधारा जा सकता है. ठीक है सो यहाँ पे कुछ पांच छह परिस्थितियाँ हैं जिनको यहाँ पे एक्सप्रेस किया गया है. द रीजनल गेम इज सिक्स द रिटर्न ऑफ द रीजनल ग्रेट गेम पाकिस्तान ईरान चाइना रशिया एंड इंडिया All have stakes in Afghanistan. देखिए इन सारी countries पाकिस्तान ईरान चाइना रशिया इंडिया इन पांचों countries के अफगानिस्तान में stakes हैं. And how made it clear through the multiple dialogues on Afghanistan bilateral and trilateral and quadrilateral. Okay, as long as American troops, okay, and interest remains in Afghanistan, their role would remain limited. Now one should wait and watch how the regional great game in Afghanistan is played and how is it has shaped the Afghan end game. Afghan ka end game kaise show hota hai Afghanistan mein in sari countries ka kya role play hota hai. Dekhiye sari country ka investment hota hai sari country ka role hota hai सारी कंट्री अपने लेवल पे स्टेक्स सभी कंट्री के स्टेक्स हैं. तो अफगानिस्तान एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर रहा है. अफगानिस्तान एक सेंटर ऑफ द गेम है. अब कैसे अफगानिस्तान एंड गेम नज़र आता है या अफगानिस्तान का क्या रोल नज़र आता है इस पूरी पिक्चर में अल्टीमेटली वो ये तब पता चलेगा जब तालिबान और अफगान के रिलेशंस को लेकर के अल्टीमेट सॉल्यूशन जो है वो US के थ्रू सामने आएगा है ना. So it is all about it. The last point would be how history would judge the American intervention in Afghanistan. Afghanistan में last two decades के अंदर जो जितने भी American interventions हुए हैं उनका क्या रोल होगा वो हिस्ट्री क्या शो करेगी. इन द US लिविंग अफगानिस्तान इन 2020 एनी बेटर देन हाउ इट सॉ इट व्हेन इट इन्वेडेड द कंट्री इन 2001 और हैज़ इट मेड द सिचुएशन वर्स. ये सिचुएशन को और ख़राब कर देता है US का इंटरवेंशन या कहीं ना कहीं ये और बेटर कंडीशन में लेकर जाता है अफगान तालिबान के रिलेशनशिप को. ये आने वाले टाइम में जो इनकी जो टॉक्स है उनके बेसिस पे अंदाज़ा लगाया जा सकता है. टू कंक्लूड अगर कंक्लूजन के बेसिस पे बात करें इफ़ द रोड फ्रॉम काबुल टू दोहा वॉज टफ अगर काबुल से दोहा की जो रोड है वो टफ है द रिटर्न वुड बी इवन टफर एंड मोर कॉम्प्लिकेटेड. तो जाना जहाँ इतना टफ है तो वहाँ से लौटना और भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड और टफ है ना. सो इट इज़ ऑल पॉसिबल दैट द दोहा काबुल जर्नी कुड बी अ रोड टू नाउवेयर. अब ये देखने की बात है कि ये रोड किस लेवल पर सुधारी जाती है किस लेवल पर इस पर काम किया जाता है और अल्टीमेटली जाने आने का जो सफ़र है उसके बीच के डिफरेंस को यहाँ पर कैसे जो है US एस्टैब्लिश करता है. ठीक है सो इट इज़ ऑल अबाउट इट. दोहा काबुल की जर्नी को यहाँ एक्सप्रेस किया गया है और अल्टीमेटली लास्ट फाइनली अगर बात करें तो तालिबान और अफगानिस्तान के रिलेशनशिप किस लेवल पे हैं काफ़ी हम कह सकते हैं काफ़ी बिगड़े हुए रिलेशनशिप्स के बीच में जब US इंटरवेंशन इंटरफेयर देखने को मिलता है US का इंटरवेंशन देखने को मिलता है तो US अपने लेवल पे क्या टॉक्स लेकर आता है और उनके क्या रिजल्ट निकलते हैं. US का जो इंटरफेरेंस है वो तालिबान
और अफगानिस्तान के जो रिलेशन है उनके बीच का क्या जो है आउटपुट लेकर आता है, उनके बीच के क्या रिजल्ट शो करता है, ये आने वाले टाइम में हमें पता चलेगा. ठीक है, तो लेट्स सी व्हाट इज गोइंग टू बी द नेक्स्ट. एंड इट इज़ बेस्ड ऑन इंटरनेशनल डिस्प्यूट और इंटरनेशनल रिलेशंस. एंड लेट्स सी, क्योंकि हमारे भी स्टेक्स हैं अफगानिस्तान में, तो इस बेसिस पर अफगानिस्तान एक सेंटर पॉइंट है. तो अब सेंटर अफगानिस्तान का एंड गेम नज़र आता है या तालिबान का, इट इज़ ऑल अबाउट द कमिंग डेज और इट इज़ ऑल अबाउट इन कमिंग न्यू इट इज़ इन कमिंग और आई कैन से द रिसेंट न्यूज़ विच विल बी न्यूज़. ओके, सो लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट. ओके, ऑल द एडिटोरियल आर्टिकल्स हैज़ बीन डिस्कस्ड, सारे एडिटोरियल आर्टिकल्स को हमने यहाँ डिस्कस किया. मैं फिर एक बार ब्रीफ डिस्कशन ले लेती हूँ. पहला आर्टिकल हमने लेबर लॉ पर बेस्ड जो कोर्ट्स थे उनको डिबेट किया गया, उसके ऊपर डिस्कस किया गया, उनको डिबेट किया गया है यहाँ पे इस पूरे आर्टिकल के अंदर, कि क्या इन कोर्ट्स के लूप होल्स क्या हैं, इनके एडवांटेज क्या है और इनके डेलिब्रेशन की क्या नीड है, आगे और क्या रिक्वायरमेंट्स है, इन सबको हमने यहाँ डिस्कस किया. और बेसिकली कोर्ट्स है क्या और नए जो कोर्ट्स लॉन्च किए गए हैं, प्रेजेंट किए गए हैं, उसके अंदर क्या क्या चीज़ें शो की गई है, वो सारी चीज़ें हमने यहाँ पर डिस्कस की. क्या क्या बदलाव देखने को मिलेंगे लेबर लॉज में या लेबर कोर्ट्स के अंदर, वो क्या होंगे, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं. ठीक है, सेकेंड आर्टिकल था सेसपूल, जीएसटी का रिसेंटली जो घोटाला फाइनेंस मिनिस्ट्री के थ्रू नज़र आया है, ये किसको नज़र आया है, कैग को. कैग की जो ऑडिटिंग हुई है उसके थ्रू ये चीज़ें सामने आई है कि काफ़ी जो है गड़बड़ नज़र आई है जीएसटी जीएसटी रेगुलेशन में, जीएसटी के जो कलेक्शन है टैक्स जो है उसके अंदर काफ़ी इश्यूज़ नज़र आए हैं. और उसकी जो फंडिंग हुई है, उस फंडिंग का जो हम कह सकते हैं कि जो उनका एरिया डिसाइडेड था उसके अंदर काफ़ी घोटाला हुआ है, काफ़ी घपला हुआ है. तो ये सारी चीज़ें इस पर्टिकुलर आर्टिकल में हमने पढ़ी. उसके बाद में हमने पढ़ा पार्लियामेंट्री स्क्रूटिनी की, मतलब पार्लियामेंट के जो बेसिक वर्क हैं या प्राइमरी रोल्स है डिस्कशन और रिकंसिडरेशन के, कहीं ना कहीं पार्लियामेंट उसे लूज़ करती चली जा रही है, मतलब पार्लियामेंट के वो अधिकार कहीं ना कहीं लिप्त होते चले जा रहे हैं जिन्हें पुनः लौटाने की ज़रूरत है. क्योंकि हम लोग रह रहे हैं एक ऐसी कंट्री में जो पूरी तरीके से हम कह सकते हैं डेमोक्रेसी पर बेस्ड है. तो अल्टीमेटली या तो आप डेमोक्रेसी से दूसरे सिस्टम पर डंप करो, अदरवाइज यू हैव टू गो थ्रू दी प्रॉपर डेमोक्रेसी, एंड फॉर दैट यू हैव टू रिकंस्ट्रक्ट दी डिस्कशन और आई कैन सी रिकंसिडरेशन इंस्टॉलमेंट्स और द डेटा और डिसीजंस ऑफ द पार्लियामेंट. ओके, the next is in is based on international relations. It is about the Afghanistan and Taliban, dono ke beech ke jo relation hai, unke beech mein jo in conflicts chal rahe hain, disputes chal rahe hain, aur usme US kya role play kar raha hai, ye sari cheeze is particular article mein humne padhi hai. theek hai, so let's see aage kya hota hai, dono ke beech ke relationships ya jo hai wo kahan tak jate hain. ab US ke interference ka kya jo hai uske upar prabhav dekhne ko milta hai, ya other countries jaise hum log India, China, kafi countries ke jo stakes hai Afghanistan mein, uske basis par hum log jo hai hamara kya role play karte hain, ya आने वाली जो भी डिसीजंस होंगे, जो भी रिलेशन होंगे इनके, उसके बेसिस पर भारत और अन्य देश जो इनके स्टेक्स उस अफगानिस्तान में ऑलरेडी अवेलेबल हैं, उन पर क्या प्रभाव पड़ेगा. ठीक है, सो इट इज़ ऑल अबाउट इट. जितने भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे हमने यहाँ डिस्कस किए. आपको कोई भी इशू है, कोई भी कॉम्प्लिकेशन है, कोई भी डाउट है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछिए, आई विल डेफिनेटली आंसर यू. अगर किसी तरह का कोई डाउट है, क्वेश्चन है, आप मुझसे कुछ जानना चाहते हैं, आई विल डेफिनेटली आंसर यू. जस्ट गिव मी योर कमेंट. एंड एक जो है PDF की डिमांड आ रही है काफ़ी टाइम से कि आपको PDF अवेलेबल की जाए. तो देखिए, हम लोग यहाँ पे न्यूज़पेपर का ही आर्टिकल ले रहे हैं, न्यूज़पेपर का ही एनालिसिस ले रहे हैं, और न्यूज़पेपर या एडिटोरियल सेक्शन आपको कहीं पर भी अवेलेबल हो जाता है. इवन हम लोग भी आपके साथ देखिए ये न्यूज़पेपर का एडिटोरियल आर्टिकल ही पूरा डिस्कस कर रहे हैं. सो अल्टीमेटली वी आर नॉट एडिंग एनीथिंग इन दिस पर्टिकुलर प्रेजेंटेशन और इन दिस पर्टिकुलर PDF, सो दैट यू हैव टू बी वेरी यू नो यू वेरी डिमांडिंग अबाउट ऑल दीज PPTs और PDFs एट ऑल, बिकॉज समवेयर दीज PPTs और प्रेजेंटेशन आर नॉट एट the utmost available or you know important for you, because the situation is इसके अंदर जो आर्टिकल्स हम डिस्कस कर रहे हैं वो आर्टिकल्स न्यूज़पेपर्स से ही उठाए गए हैं, उनमें कुछ नया नहीं किया गया है. न्यूज़पेपर्स के आर्टिकल्स को ही लेकर के यहाँ डिस्कस किया जा रहा है. उससे रिलेटेड कुछ लिंकेजेस हैं तो उन्हें कभी ऐड कर लिया जाता है, तो उसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं. और यूट्यूब पे वीडियो अवेलेबिलिटी का सबसे बड़ा एक प्लस पॉइंट यही होता है कि आप स्क्रीनशॉट्स लीजिए,
है ना, तो आपके लिए पॉसिबल चीज़ें अवेलेबल हो जाएगी किसी भी वक्त. ओके, सो इट इज़ ऑल अबाउट टुडेज द हिंदू न्यूज़ एनालिसिस. इसके अलावा कुछ भी डेटा है, कुछ भी डाउट है, कोई भी इशू है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, आई विल डेफिनेटली आंसर यू. ओके, सो थैंक्स फॉर वॉचिंग. बाय बाय, टेक केयर, हैव अ ग्रेट डे, एन्जॉय योर डे, हैव अ ग्रेट टाइम.